spoken. Don't ever forget your. Hey, what's up guys? Welcome back to another video। और आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं अनबॉक्सिंग एक कीबोर्ड की, जो कि है मैकेनिकल कीबोर्ड, जो आता है रेड, ब्लू, ग्रीन RGB लाइट के वेरिएंट के साथ, और जिसकी प्राइसिंग रेंज है बहुत ही एक्साइटिंग, जो कि है 500 रुपये से नीचे, मतलब 500 रुपये से कम की प्राइस रेंज में ये आपको अवेलेबल हो जाता है। तो दोस्तों, इस वीडियो को शुरू से एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो आज की इस वीडियो में हम करने वाले अनबॉक्सिंग, फिर करेंगे इसका रिव्यू, और उसके बाद वीडियो के एंड में छोटा सा गिव अवे है इसी प्रोडक्ट का आपके लिए। तो दोस्तों, गिव अवे में पार्टिसिपेट जरूर कीजिएगा और वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो दोस्तों, लेट्स स्टार्ट द वीडियो। तो दोस्तों, अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। कुछ इस बॉक्स के अंदर आता है। ये टेककॉम कंपनी की तरफ से USB कीबोर्ड, इधर आपको लिखा हुआ सब मिल जाएगा। कुछ नहीं, इसमें अनबॉक्स मैंने पहले ही कर रखा है। जब मैंने इसे नेहरू पैलेस से लिया था तो मैंने इसे वहीं से अनबॉक्स कर लिया था चेक करने के लिए। तो यहाँ पर इसको आपको कुछ नहीं करना है, ऐसे ओपन कर देना है। इसके यहाँ पर एक ये अंदर का सॉकेट है, उसको ओपन कर देना है। उसके बाद ये इस टाइप का ऐसे खुल जाता है बॉक्स। इसके अंदर आता है हमारा मेन कीबोर्ड। वैसे तो ये पॉलीथीन में पैक्ड आता है, इसका वायर भी पैक्ड आता है, बट मैंने इसे अनबॉक्स कर रखा है पहले, इसलिए इसकी मैंने पन्नी वन्नी सब हटा दी है। इसका वायर की लेंथ भी काफ़ी अच्छी है, मतलब सेटिस्फाइंग लेंथ है, आपके कंप्यूटर से अच्छी सी लेंथ है। ये वायरलेस नहीं है, क्योंकि यार 500 रुपये की रेंज के अंदर आपको एक कीबोर्ड भी मिल रहा है विद मैकेनिकल, उसके अंदर रेड, ब्लू और ग्रीन कलर की लाइट का वेरिएंट भी है। तो इसलिए आपको वायरलेस मिलना तो बहुत मुश्किल हो जाएगा अगर आप 500 रुपये की प्राइस रेंज के अंदर लेना चाहते हैं। बट कोई नहीं, प्राइस रेंज इतनी है तो वायर से कुछ फ़र्क नहीं पड़ता ज़्यादा। मेरे को वायर की ज़रूरत, ऐसे कुछ इशू था नहीं वायर का, इसलिए मैंने वायर ले लिया है। अब बात करते हैं कि ये दिखने में कैसा है। तो भाई, दिखने में कुछ इस टाइप का है। दिखने में बहुत ऑसम प्रोडक्ट है। पूरा रिव्यू करेंगे, कंप्यूटर में लगाएंगे। पहले इसकी बात कर लेते हैं कि अवेलेबल कहाँ है, क्या प्राइसिंग रेंज वगैरह है। तो दोस्तों, प्राइस रेंज की बात कर लेते हैं। तो ये आता है आपके 500 से रुपये के अंदर। 400 से 500 रुपये का आपको ईजीली मिल जाएगा अगर आप रहते हैं दिल्ली में और नेहरू पैलेस जा सकते हैं। नेहरू पैलेस में आप किसी भी शॉप पे चले जाइए जो कीबोर्ड वगैरह देती हो, वो उनसे बोल दीजिए मुझे एक मैकेनिकल RGB लाइट वाला कीबोर्ड चाहिए, वो आपको ईजिली दे देंगे। बट अगर यहाँ गाइज आप दिल्ली में नहीं रहते तो आप इसको ऑनलाइन भी ले सकते हैं। ऑनलाइन लेने के लिए आपको जस्ट इसको सर्च करना पड़ेगा, टेककॉम का मैकेनिकल कीबोर्ड, या फिर मैं लिंक मिल जाता है तो डिस्क्रिप्शन में ज़रूर डाल दूंगा। अब बात करते हैं इसके पूरे रिव्यू के बारे में और ये किस पोर्ट के साथ आता है। तो ये आता है USB पोर्ट के साथ। हर किसी के कंप्यूटर या लैपटॉप में USB पोर्ट होता ही है, और उस पोर्ट में इसको जस्ट प्लग इन करना होता है, तो उसके बाद ये आपका वर्क करने लग जाता है। तो हम इसे प्लग इन वगैरह सब कर लेते हैं, कंप्यूटर में लगा लेते हैं, फिर कंप्यूटर में जाके आपको इसका थोड़ा सा रिव्यू दे देते हैं। तो दोस्तों, ये हमने कर लिया है अपना प्लग इन अपने कंप्यूटर में। यहाँ पर अब इसकी बात करते हैं लाइटिंग को ऑन ऑफ कैसे करना होगा। तो आपको हर कीबोर्ड के टॉप पे एक स्क्रॉल लॉक का बटन दिख जाता है, जस्ट उसे प्रेस कर दीजिए, उसी से लाइट ऑफ हो जाएगी, उसी से लाइट ऑन हो जाएगी। तो इससे लाइट ऑन ऑफ आप कर सकते हैं। अब बात करते हैं इसकी एक्सपीरियंस की, आपको कैसा एक्सपीरियंस मिल जाता है। जब हम इस पर टाइप करते हैं तो बहुत अच्छा एक्सपीरियंस मिलता है आपको। हर की एकदम साफ साफ सॉकेट में एम्बेडेड है। अगर हम आपको पास से दिखाएं तो देखिए आपको कितना अच्छा लग रहा है। कलर एकदम इवन है, आपको अच्छे से कलर दिखने को मिल जाता है। कहीं कहीं जगह आपको कलर का मिक्सचर मिलता है, जैसे कि यहाँ पर आपको थोड़ा पर्पल लगेगा, यहाँ ब्लू, और उधर की टाइप थोड़ा आपको ग्रीन का वेरिएंट मिलेगा। यहाँ पर आपको 2 कलर का मिक्सचर मिलेगा, जो है पर्पल अगर आप देख पा रहे हो, और यहाँ आपको मिलेगा रेड। तो बहुत अच्छे कलर कॉम्बिनेशंस के साथ ये आता है। अब हम बात करते हैं कि इसके अंदर जो 2-4 कॉन्स है, तो चलो इस पर बात करते हैं। दोस्तों, बात कर लेते हैं अब हमें जो 2 इसमें थोड़े और एडवांसमेंट होने चाहिए थे। आपने बहुत यूट्यूबर्स को देखा होगा, वो उनके में लाइट ब्लिंक करते हुए जाती है या फ्लो में लहरती हुई जाती है। वो इसलिए होता है क्योंकि उनका बहुत अच्छा मैकेनिकल कीबोर्ड होता है। प्राइसिंग रेंज होते हैं 2000 के करीब। बट हाँ, इसमें एकदम कांस्टेंट लाइट है, रेड, ब्लू, ग्रीन, और 2 आपको मिक्सचर कलर मिल जाते हैं, जैसे कि दिखाया पर्पल वगैरह। और इसमें एक और बात जो ये है वो ये है कि इसमें
जो सेकंड इसमें एडवांसमेंट होनी चाहिए वो ये है कि इसके अंदर एक tech.com का एक छोटा सा बार दिया हुआ है अपने कीबोर्ड के बीच में, ब्रांडिंग के लिए दिया हुआ है, ठीक है, बट और छोटा होता तो कीबोर्ड और अच्छा दिखता, बट उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उसे हम नेगलेक्ट कर सकते हैं। कीबोर्ड वैसे भी बहुत अच्छा है, अगर आप उसमें जब आप फ्लो में आ जाते हैं तो आपको बहुत अच्छा एक्सपीरियंस देखने को मिल जाता है। अब हम बात कर लेते हैं इस कीबोर्ड के गिव अवे के बारे में। हाँ दोस्तों, मैं इस कीबोर्ड का कर रहा हूँ गिव अवे क्योंकि मेरे पास ये 2 हैं, मैंने 2 लिए थे, एक अपने लिए और एक आप लोगों के लिए। मैंने सोचा था जब मेरे 200 सब्सक्राइबर हो जाएंगे उसी दिन मैं इसकी वीडियो बनाऊंगा, और आज मेरे 200 सब्सक्राइबर्स हो गए हैं, आज ही इसकी वीडियो आ गई है। अब बात कर लेते हैं इस गिव अवे में इस गिव अवे कॉन्टेस्ट में कैसे भाग लेना है। तो इस गिव अवे कॉन्टेस्ट में भाग लेने के लिए आपको 4 कंडीशंस हैं, उसको सेटिस्फाई करना पड़ेगा, और उसके बाद ही आप इस गिव अवे के इस गिव अवे में वैलिड पार्टिसिपेट कर पाएंगे। तो दोस्तों, पहला जो हमारी कंडीशन है वो ये है कि आपको हमारे चैनल प्रणव टेक को सब्सक्राइब करना होगा। तो सब्सक्राइब कर दीजिए, नीचे रेड कलर का बटन दिखेगा, सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। दूसरी चीज़ जो है, आपको इस वीडियो को लाइक करना होगा। अब जो तीसरी चीज़ है वो ये है कि आपको हमें कमेंट करके बताना होगा कि आपको इस वीडियो में और इस कीबोर्ड के आपको हमें बताना होगा कि आपको इस कीबोर्ड के अंदर सबसे अच्छा फीचर क्या लगा। तो आपको हमें बताना होगा कि आपको इस कीबोर्ड के अंदर सबसे अच्छा फीचर क्या लगा। और चौथी जो कंडीशन है वो ये है कि आपको हमें जाके इंस्टाग्राम पर फॉलो करना होगा, हैंडलर ये रहा, और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी आपको यूज़र नेम मिल जाएगा। अब आपको इंस्टाग्राम पे जब आप फॉलो कर लेंगे तो जब हमारे इस चैनल पे 230 सब्सक्राइबर्स हो जाएंगे, 30 अभी 200 हैं, 230 जब हो जाएंगे उसी दिन इस वीडियो का रिजल्ट आ जाएगा, और आएगा वो इंस्टाग्राम पर हम पोस्ट डालेंगे जहाँ पर पता चलेगा कि कौन है विनर, और हम विनर को कहेंगे कि हमें जब उसका ये कीबोर्ड मिल जाए तो हमें एक फ़ोटो दे दे, जिससे हम आपको शेयर करके बता पाए कि विनर को उसको कीबोर्ड मिल गया है। तो दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि दोस्तों इसका मतलब है कि आपको हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि हम ऐसी टेक्निकल वीडियो अनबॉक्सिंग लाते रहते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही था। देखने के लिए धन्यवाद। टिल देन, गुड बाय।